हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अल्लाह ताला छींक को पसंद करता है और जमाई को नापसंद करता है। जब तुम में से किसी को छींक आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो ज़रूरी है कि जो उसे सुने वो यरहमुकल्लाह कहे, अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए। और जमाई शैतान की तरफ से है। जब किसी को जमाई आए तो वो पूरी कोशिश करे कि इसे रोके, क्योंकि जब जमाई लेते हैं तो शैतान इससे हंसता है। सही बुखारी हदीस नंबर 6223।